दोस्तों, मध्य प्रदेश में लगभग 11 बच्चों की मौत हो चुकी है कफ सिरप पीने से। ज्यादातर 5 साल से कम उम्र के बच्चे जिन्हें बुखार, खांसी और जुकाम के लिए यह सिरप दिया गया था, उन्हें किडनी की गंभीर समस्या विकसित हुई, जिससे करीब 1 महीने में उनकी मौत हो गई। दोस्तों, मौत का कारण बताया जा रहा है कफ सिरप में मौजूद एक रसायन, जिसका नाम है डाइथाइलिन ग्लाइकोल। दोस्तों, तमिलनाडु में इस सिरप की जांच करवाई गई और प्रभावित बैचों में डाइथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा 48.6% पाई गई है, जो सुरक्षित सीमा से कहीं अधिक था। छिंदवाड़ा के एक डॉक्टर परवीन सोनी को 5 अक्टूबर को सिरप देने के लिए गिरफ्तार किया गया। उन्हें निलंबित भी किया गया है। निर्माता के खिलाफ ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट्स 1940 के तहत एफआईआर दर्ज की गई है।